राम की प्रतिमूर्ति जिंदा देवी परम आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी हमारे बीच पहुंच चुकी है। अब मैं अपनी ओर से और इसलिए इन सब बातों को ध्यान में रखकर अब आप लोगों को अपने खुद के व अपने मध्य प्रदेश स्टेट के भी हित में अपने वोटों को ऐसी पार्टियों को न देकर केवल यहाँ अपनी एकमात्र हितैषी बहुजन समाज पार्टी को ही देना है, जिसकी कथनी व करनी में कोई अंतर नहीं होता है। और जो ये हमारी पार्टी अपनी सरकार बनने पर यहाँ उत्तर प्रदेश की तरह ही अपनी पार्टी के सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय की नीतियों के आधार पर चलकर ही सरकार चलाएगी। और तभी फिर यहाँ आपके प्रदेश में भी परम पूज्य बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एवं मान्यवर श्री कांशीराम जी आदि का भी सही सपना जरूर साकार हो सकता है, जिसके लिए अब आप लोगों को यहाँ विधानसभा का आम चुनाव लड़ रहे अपने सभी उम्मीदवारों को अपनी पार्टी के आप लोगों को मालूम है कि आपके इस शिवपुरी और आसपास के क्षेत्र में हमारी पार्टी ने जिन लोगों को भी चुनाव के मैदान में उतारा है वो आपके सामने स्टेज पर मौजूद हैं। आप लोगों से हाथ जोड़कर वोट की अपील कर रहे हैं। मेरी आप लोगों से पुरजोर ये अपील है कि बहुजन समाज पार्टी का जो चुनाव चिन्ह हाथी है, तो आप लोग उम्मीदवारों को कामयाब बनाने की अपील करते हुए अपनी बात यही समाप्त करती हूँ। जय भीम, जय भारत। बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद।